ऐसे में भी तुम एक्शन कामिंग की सोच रहे हो? तुम ठीक तो हो ना मिमिको? अगर इस दुनिया में कोई है जो मेरी मदद कर सकता है तो वो सिर्फ एक्शन छोड़ दो। कामिंग है। बच्चों, प्रोग्राम के बीच में आपको एक जरूरी जानकारी देनी है। इसकी शक्ल ध्यान से देख लीजिए और अपने दिमाग में बिठा लीजिए। इसका नाम है शिनचैन नोहारा और ये बच्चा एक मुसीबत है। इसका मतलब हुआ ये बहुत ज्यादा शरारती है। बच्चों, आइए आज सब मिलकर शिनचैन नोहारा को पकड़ते हैं। अगर हमने इसे नहीं पकड़ा तो दुनिया की शांति चली जाएगी। ये मेन्यू, ये मेरे जैसा दिखने वाला एक बंदा है।